तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे एंड मेरी वीडियो में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं बेस्ट बजट गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर 30K। और ये पीसी बिल्ड है 2021 का। तो बिना किसी देरी के लेट जंप इनटू द वीडियो। तो बिफोर कमिंग टू द मेन वीडियो, लेट मी टेल यू वन थिंग। जो ये मैंने बिल्ड बनाया है 30K के अंडर, वो आपको आराम से 22 से लेके 24K में भी मिल जाएगा। बट बिकॉज नाउ अडेज द प्राइसेस आर हायर, और ये जो प्राइसेस हैं वो सस्ते नहीं हो रहे हैं और स्टॉक इश्यूज भी बहुत ज़्यादा हैं, स्पेशली इन AMD केस। तो इसलिए मैंने सोचा कि ये फटाफट बना दूं। और हमें बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है बोलते बोलते कि यार थोड़ा वेट कर लो, थोड़ा वेट कर लो। बट अब वो चीज़ हो नहीं रही है, तो पता नहीं कब होगी। तो अगर आपको सूटेबल लगता है तो ये मैंने बहुत ही अच्छा पीसी बिल्ड बनाया 30K के अंडर, और आप इसको ले सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो हमने इस बिल्ड के अंदर CPU और GPU के लिए आइटम लगाई है। वो आइटम क्या है? वो आइटम है राइजन की तरफ से आने वाली R3 3200G, जो कि आती है रेडियन वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ। ठीक है, तो ये जो CPU है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, और इसके अंदर आपको देखो इंटीग्रेटेड तो मिल ही रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये कि इसके अंदर 4 कोर 4 थ्रेड आते हैं, और इसकी जो बेस क्लॉक है वो है 3.6 गीगाहर्ट्ज़ की, और जो बूस्ट क्लॉक मेमोरी है वो है इसकी 4.0 गीगाहर्ट्ज़ की। और अगर हम इसकी कैशे मेमोरी के बारे में बात करें तो वो है 6 MB, और इसकी TDP जो है वो है 65 वाट की। बाकी इसके साथ एक फ़ैन भी मिल जाता है, और इसके साथ 3 साल की वारंटी भी मिल जाती है। तो अब हम बात करते हैं अपने सेकंड कंपोनेंट के बारे में, जो कि है रैम। तो रैम में मैंने जो रैम इंक्लूड करी है वो है कॉर्सर की LPX वेंजियंस, और ये 8 GB की रैम मैंने इंक्लूड करी है, और ये DDR4 की मेमोरी के साथ आती है। और इसकी फ्रिक्वेंसी की अगर हम बात करें तो ये 2666 मेगाहर्ट्ज़ की आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा आप कोई और भी रैम ले सकते हो, ठीक है, ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। बट बिकॉज कॉर्सर बहुत ही ज़्यादा पुरानी और ट्रस्टेड कंपनी है तो मैंने इसको इंक्लूड कर लिया। बाकी आप A-Data की भी ले सकते हो। फीचर्स ऑलमोस्ट सब में सेम होते हैं, बस प्राइस का फ़र्क होता है, और थोड़ा सा फ़र्क होता है इसकी मेगाहर्ट्ज़ का। तो हम बात करते हैं अपने थर्ड कंपोनेंट के बारे में, जो कि है हमारा मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड हमने लिया गीगाबाइट का A320M SDH वाला जो वर्जन आता है वो। और ये बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है, ठीक है, माइक्रो ATX फॉर्म फैक्टर का मदरबोर्ड है, और ये AMD की चिपसेट को सपोर्ट करता है। बाकी इसके अंदर जो मैं स्पेशलिटी की बात करूँ वो ये कि भाई इसके अंदर आपको रैम के जो स्लॉट्स है वो भी आपको 2x डुअल चैनल मिल जाते हैं, और अप टू आप 32 GB की रैम स्टिक्स लगा सकते हो उसके अंदर। बाकी काफ़ी अच्छी प्राइस पे आता है ये, ठीक है, बजट में बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है ये। और अच्छा खासा, मतलब इस बजट में आपको ये बेस्ट मिलेगा। आप दूसरा किसी कंपनी का भी ले सकते हो, लाइक आप एसूस का भी ले सकते हो, बट मेरे को ये वाला ज़्यादा अच्छा लगा तो मैंने इसलिए इसको अपनी लिस्ट में इंक्लूड कर लिया। तो हेडिंग टुवर्ड्स आवर फोर्थ कंपोनेंट, वो है हमारा कैबिनेट। और कैबिनेट के अंदर भाई मैंने थोड़ा सा पुराना कैबिनेट लिया है, लेकिन एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा कैबिनेट है। और ये कैबिनेट है एनटेक की तरफ से आने वाला NX200। और इसके फ्रंट में आपको, आपने बहुत सुना होगा इस कैबिनेट के बारे में, इसके फ्रंट में आपको देखने को मिल जाएगी आराम से जो बहुत ही प्यारी RGB लाइट लगती है। तो इसके साथ आपको एक फ़ैन मिलेगा 120 mm का देखने को। और ये जो लेफ़्ट में पूरा प्रॉपर टेम्पर्ड ग्लास नहीं है, लेकिन जो क्या बोलते हैं उसे, प्लास्टिक वाला ग्लास आता है ना, वो लगा हुआ है इसके अंदर। और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है प्राइस टू परफॉर्मेंस के हिसाब से। अब हम बात करते हैं अपने फिफ्थ कंपोनेंट के बारे में। तो हमारा फिफ्थ कंपोनेंट है पावर सप्लाई। तो पावर सप्लाई में यार मैंने इस बिल्ड के अंदर एक जेब्रॉनिक्स की पावर सप्लाई इंक्लूड करी है। आप लोग बिल्कुल भी निराश मत होना, क्योंकि इसके अंदर एक ट्रिकी पार्ट है जो कि मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। लेकिन अभी मैं आपको एक छोटा सा ग्लांस दे देता हूँ। वो ग्लांस ये है कि भाई पावर सप्लाई का ये सीन था कि मेरे को प्राइस तो जाहिर सी बात है यार बनाना ही है, क्योंकि मैं एक प्राइस सेगमेंट ले रहा हूँ अंडर 30K। तो अब उसके अंदर सीन क्या हुआ कि मेरे को दो बंडल दिख गए, एक जो मैंने अपना खुद बनाया था, एंड सेकंड जो एक मैंने वेबसाइट पे देखा था, ठीक है। और उस वेबसाइट में उस बंडल में चार चीज़ें मिल रही थी जो मैं आपको वीडियो के एंड में ही बताऊंगा। तो अब सीन ही हो गया कि हमारे पे दोनों वो है पावर सप्लाई। आप एनटेक की 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन वाली पावर सप्लाई भी ले सकते हो, जो कि मैं बंडल आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। या फिर अगर आप मेरे वाला बंडल लोगे तो आप जेब्रॉनिक्स की इंक्लूड कर लेना। तो ये ट्रिकी पार्ट था। बाकी पावर सप्लाई बहुत ही बढ़िया है, जेब्रॉनिक्स की भी 1 साल की वारंटी आपको मिल जाती है। बट स्टिल बिकॉज एनटेक हैज़ 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन विद इट, सो यू कैन गो फॉर दैट ऑल्सो,
ठीक है, अब हम बात करते हैं अपने लास्ट कंपोनेंट के बारे में, और वो लास्ट कंपोनेंट है हमारा स्टोरेज। स्टोरेज में हमने एसएसडी नहीं लगाई है, वो आप बाद में कभी भी अपग्रेड कर सकते हो। स्टोरेज में हमने लगाया है यहाँ पे 1 TB की हार्ड ड्राइव 7200 RPM की, और ये हार्ड ड्राइव हमने ली है WD की तरफ से, और ये जो मेरे सिस्टम में भी भाई यही लगी हुई है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी हार्ड ड्राइव है और देयर इज़ नथिंग मच टू टॉक अबाउट इट। सो ये हमारा कंप्लीट था पीसी बिल्ड। So now when I have told you about all the components of the PC build, तो अब हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो अब यहाँ पे आता है वो ट्रिकी पार्ट जो मैं आपको बता रहा था पावर सप्लाई के सेगमेंट में, कि मेरे पास दो टाइप्स के बंडल थे, और एक बंडल था जो मैं आपको अभी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, इसका नाम है रेंजर बंडल। तो भाई लोग इसको देख लो अच्छी तरह, क्योंकि इसके कुछ रिव्यूज़ नहीं है, लेकिन ये MD कंप्यूटर्स की जो वेबसाइट है बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, इमेज भी बहुत अच्छी है उसकी, तो वहाँ से मैंने लिया था। और इसमें देख सकते हो कि 4 कंपोनेंट आपको सिर्फ 21,688 में मिल रहे हैं। ये वैसे भी इतने में ही मिलते, लेकिन बिकॉज द प्राइसेस नाउ डेज आर हायर, तो उसमें अगर हम उससे कंपेयर करें तो बहुत सही है। अब ये कौन सी सोर्स है ये मैं आपको एक बार अपडेट कर दूंगा, तो उस अपडेट के लिए मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लेना, और अदरवाइज़ मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा कि ये बंडल अच्छी खासी सोर्स से है या बेकार है, ठीक है। तो इस वाले का पड़ेगा 27,188 का, जिसके अंदर आपका एक मदरबोर्ड आ जाएगा। मदरबोर्ड एसूस का आएगा, मैं फिर बता रहा हूँ, A320M, और Ryzen 3 3200G जो हमने APU डिस्कस करा वो, और आपको एक पावर सप्लाई 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन की, और आपको एक 8 GB की रैम मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आएगा आपका ये वाला जो बंडल है उसका इतना प्राइस पड़ेगा। बाकी कैबिनेट वही NX200, एंड आपकी एक जो स्टोरेज है 1 TB की WD की 3000 रुपीज़ की आपको आराम से मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं जो मेरे वाला बंडल था, वो भी आपके राइट में दिख रहा होगा। तो आप देख सकते हो मेरे वाला बंडल पड़ेगा आपको 27,650 रुपीज़ का, जिसके अंदर आपके 12,000 का तो APU आ जाएगा, बाकी 3,000 मैंने आपके स्टोरेज के लिए ले लिए, 3,000 मैंने आपके कैबिनेट के लिए ले लिए। बाकी जो मैंने अमाउंट छोड़ा है वो इसलिए क्योंकि भाई आप देखो, मैं कंप्लीट गाइड करना चाहता हूँ कोई भी बना रहा है, क्योंकि मैंने भी बनवाया था तो मैंने एक्सपीरियंस करी वो मिस्टेक्स जो आपको नहीं करनी है। तो ये जो मैंने एस्टिमेशन लिया था 30,000 का, वो मैंने इसलिए लिया था क्योंकि अब ये जो अमाउंट बचेगा इसका आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ। आप जब जाओ तब आप एक माउस खरीदना, एक कीबोर्ड खरीदना 1000-1200 का अच्छा सा RGB वाला, मतलब आता नहीं इतना अच्छा, लेकिन हाँ लाइटो वाइटो वाला भाई आराम से मिल जाएगा। और आप एक खरीदना क्या कहते हैं स्प्लिटर, अगर आपको गेमिंग करनी है, अदरवाइज आप एक हेडसेट खरीद लेना USB 3.0 वाला, ठीक है। तो ये थे दोनों बिल्ड, आप दोनों को आराम से देख लेना, वीडियो भी दोबारा देख लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मैं जानता हूँ वीडियो लेट आती है, और लेकिन मैं अब ट्राई करते रहूँगा यार, क्योंकि आपको पता है थोड़ा सा स्टडीज़ का होता है। बाकी चलो कोई नहीं, इस वीडियो के लिए इतना ही था, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी यू।